पुदीना और लौंग से खांसी कैसे ठीक करें? कैसे बनाएं? 1 गिलास पानी में 10 पुदीने की पत्तियां, 4 लौंग। इसे 5-6 मिनट उबालें। गुनगुना होने पर छानकर पी लें। फायदा: पुदीना गले को ठंडक देता है और सूजन कम करता है। बलगम ढीला करता है, जिससे खांसी में राहत मिलती है। लौंग बैक्टीरिया को कम करती है। कब पिए? दिन में 1 बार खाने के बाद। रात को पीने से खांसी में जल्दी आराम मिलता है। साइड इफेक्ट: खाली पेट न पिए, पेट में जलन हो सकती है। बहुत ज्यादा ठंडा पुदीना पानी खांसी बढ़ा सकता है, इसलिए हमेशा गुनगुना पिए। ज्यादा लोगों तक शेयर करें।